अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, किसान ट्रैक्टर फॉर सेल ਦੇ ਵਿੱਚ खुश आमदीद दोस्तों। अज तुहाडे वास्ते लैके आए हैं MF 240 2012 मॉडल है जी। ट्रैक्टर की कंडीशन चेक करो। ये देखो जी, ट्रैक्टर के टायर तकरीबन 12 ने 12 पलाई के पैंथर दे ने जी। शो का रंग पूरा 14 ने मडगाडा का चेसी का रंग बहुत सोहना ट्रैक्टर है। बंपर चंगा हो के चंगी लगी हुई। देखो जी, इंजन का फुल टाइट चेसी का रंग चेक करो, बड़ा ज़बरदस्त। ये ट्राले तो चलता है तूड़ी वाले। जिस किसी मेरे भाई दोस्त ने लेना हो वो 0300 677 8224 से रबता करके ट्रैक्टर लै सकता है जी। इन्हू बहावल नगर का नंबर लगे हुए पहले मालिक के नाम है। देखो जी, शो का रंग देखो पूरा 14 ने रंग है। ज़बरदस्त ट्रैक्टर है दोस्तों। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि